أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیسے ہیں میرے اہل القرآن الحمدللہ اللہ کی توفیق سے اور آپ سب کے کوآپریشن سے آج ہم پھر اس محفل میں بیٹھے ہیں اور اللہ کا کلام اور ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور امہات المومنین کی زندگی ایسی ہے کہ جتنا پڑھا جائے اتنا کم لگتا ہے اور دل بھرتا ہی نہیں ہے کہ یہ محفلیں کبھی ختم ہو, لیکن جس چیز کا بھی آغاز ہوتا ہے اس کا اختتام ہونا ہوتا ہے. میں امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں نے بہت کچھ سیکھا ہوگا. یہ سفر میرے لیے تو بہت ہی تھاٹ پرووکنگ تھا, آئی اوپنر تھا, اور اتنا کچھ میں نے سیکھا جو شاید پوری زندگی میں نہ سیکھ پائی. اپنی ماؤں کو دیکھ کے انتہائی درجے کی شرمندگی, افسوس, بہت زیادہ افسوس کہ پوری زندگی پتہ نہیں کن ہی راہوں میں ہم نکلتے رہے, اور ایک احساس ذمہ داری کہ چلو جو زندگی رہ گئی ہے اس کو میں نے انشاءاللہ انشاءاللہ ہم سب نے مل کے اپنی ماؤں کی طرح گزارنا ہے. آج جس ماں کے بارے میں ہم بات کریں گے, اپنی ذات میں منفرد, اپنے اقوال میں, اپنے افعال میں منفرد, لیکن ہم سب کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ایک نصیحت چھوڑ کے گئی اور ایک پوائنٹ چھوڑ کے گئی جو کہ ہم آغاز سے ہی ذہن میں رکھیں گے اور اختتام تک ہم دیکھیں گے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. ہم میں سے کچھ لوگ جن کو ابھی تک اتنی سمجھ نہیں ہے, عقل نہیں ہے, وہ غیر مسلموں کو بہت برا جانتے ہیں, ان کو اچھا نہیں سمجھتے کہ یہ کافر ہیں, یہ ہندو ہیں, یہ کرسچنز ہیں, یہ جوز ہیں, یہ ایسے ہیں, یہ ویسے ہیں. لیکن اسلام ہمیں ہمیشہ یہ سکھاتا ہے کہ کفر سے نفرت کرنی ہے لیکن کافر سے نفرت نہیں کرنی. اور میں اور آپ جو مسلمان گھرانے میں پیدا ہوئے ہیں, ہم سب کے کندھوں پہ تو اتنی بڑی ذمہ داری ہے کہ جب کوئی غیر مسلم مجھے دیکھے گا یا دیکھتا ہے تو کیا پرسیو کرتا ہے کہ ایک مسلمان عورت کیسی ہے. کیا میں ایک ایسی مسلمان عورت ہوں کہ مجھے دیکھ کے اور غیر مسلم کو دیکھ کے اس کو فرق پتا چلے؟ کیا میرا اخلاق ایسا ہے کہ مجھے دیکھ کے غیر مسلم جو ہیں وہ امپریس ہوں انسٹیڈ کہ وہ ڈپریس ہوں؟ کیا میں فحاشی کو پروموٹ کر رہی ہوں یا میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سب سے پہلے جو ہمیں ٹیچنگز دی ہیں اس کو پروموٹ کر رہی ہوں؟ ہم لوگ غیر مسلم کو بڑے آرام سے کہہ دیتے ہیں کافر ہے کافر ہے, لیکن یہ تو کام اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچایا اور انہوں نے یہ ذمہ داری تو امت وسط جو کہ ہم ہیں ہمارے کندھوں پہ رکھ دی کہ اب یہ تمہارا کام ہے, تم لوگ داعی دین بنو گے اور ہر لیول پہ دین کی دعوت دو گے اور اپنے آپ کو ریپریزنٹ کرو گے. کیا میرے بولنے کا طریقہ ایسا ہے کہ جس کو سن کے لوگ امپریس ہوں؟ کیا میں لان تان کرتی ہوں, تانے دیتی ہوں, بدتمیزی کرتی ہوں, گالی گلوچ کرتی ہوں, یا اتنی بدتمیزی سے اگلے کو جواب دیتی ہوں کہ اگلا دکھ میں بیٹھ جائے؟ میرے پہننے اوڑھنے سے لے کے میرے چلنے پھرنے تک کا طریقہ کیسا ہے؟ کیا میں مسلمان کہلانے کے لائق ہوں اور مجھے جتنے غیر مسلم لوگ دیکھتے ہیں, ہمارا انٹریکشن بہت کم ہے, زیادہ تر کرسچن سے ہو جاتا ہے, اس سے زیادہ تو نہیں ہے, لیکن چلو جو بھی دیکھتے ہیں اگر ہمارا 1% بھی ہے, تو اس کے ذہن میں ایک مسلمان عورت کا کیا کردار آتا ہے کہ وہ شرم و حیا کی پیکر ہے یا وہ بے شرم ہے, فحاش ہے؟ اس کی زبان کیسی ہے؟ وہ اپنی عزت کی حفاظت کر رہی ہے کہ نہیں کر رہی ہے؟ اور ہم کیا ایک مائنڈ امپیکٹ ان پہ چھوڑتے ہیں؟ سوری ٹو سے لیکن آج کی مسلمان عورت مسلمان نہیں ہے. اگر کوئی غیر مسلم دیکھتا ہے تو وہ تو کہتا ہے یہ تو ہمارے جیسے ہیں, یہ تو اپنے ویڈیوز اپلوڈ کر رہے ہیں, یہ تو ناچ گانے دکھا رہے ہیں, ان کی شادیاں بھی فل آف لگژری ہیں, یہ تو سب کچھ ایکسٹرا فضول خرچی کر رہے ہیں, بے شرم ہوئے ہوئے ہیں,
डांस वीडियोस वायरल हो रही है। पहले तो डांस वीडियोस लड़कियों की वायरल होती थी, फिर लड़के लड़कियों की वायरल होने हुई, और एक बड़ा खूबसूरत हमने कल्चर बना के बाप और बेटी की डांस वीडियोस वायरल करना शुरू कर दी। अल्लाह हो, कल को जब ये लोग हमें गिरेबान से पकड़ेंगे, पता है क्या कहेंगे? आपको तो पता था, आप पे ये जिम्मेदारी आ गई थी, आपको अल्लाह का पैगाम मिल गया था, आपने हमें नहीं पहुंचाया। तुम लोगों ने तो हमें वो ही कुछ दिखाया जो कि हम देख रहे थे, हमें तो सच्चा दीन नहीं मिला। तो क्या मैं इस काबिल हूं कि मैं और आप उनका जवाब दे सके? आज बात करते हुए मेरी अपनी टांगे भी कांप रही हैं और एक सख्त जिम्मेदारी का एहसास हो रहा है कि हम क्या कहेंगे। बड़ा शौक है ना मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने का, उम्मतुल मोमिनीन से मिलने का। तो जब हम उनसे मिलेंगे तो हम क्या कहेंगे? क्या हमने उम्मत को रास्ता दिखाया था? उम्मत तो छोड़ दें, क्या हम अपने घर वालों को ही टोका था कि ऐसे ना करो वैसे ना करो, अपने बच्चों को, अपने भाइयों को, अपने शोहरों को? कोशिश तक भी की थी या फिर ये कह के चुप हो गए थे कि जमाना ही ऐसा है और ऐसा ही होता है और हम क्या करें, अब क्या करें, अब तो नहीं होता ना? तो ये सब बातें जो हमारे ढेर सारे एक्सक्यूजेस हैं। एक क्रिश्चियन का इंटरव्यू सुन रही थी और वो ये कह रहा था कि मेरे नजदीक इस्लाम वही था जो हमें नजर आता था, बेपर्दा खातून, मुसलमान औरत में और क्रिश्चियन औरत में कोई फर्क में नहीं दिखता था, बल्कि मुझे वो बेहतर लगती थी जो नान सोती थी। वही औरतें मुझे नजर आती थी जो नाच गाने कर रही हैं, गलों में दुपट्टे डाल के फिर रही हैं, मुझे नजर नहीं आता था इस्लाम। झूठ जो बहुत हम कॉमनली बोल देते हैं, धोखा, दगा, बेशर्मी। कहते हैं ये तो अल्लाह का मुझ पर करम हुआ कि मैंने खुद इस्लाम को पढ़ लिया, लेकिन अगर मैं खुद ना पढ़ता तो मैं तो गुमराह हो जाता। तो फिर ये जिम्मेदारी कौन इस पे आती कि जो हमें खुद राह दिखाने वाले थे वो ही राह से भटके हुए थे और इतने भटक गए कि इस्लाम को तो गायब ही कर दिया। तो आज की जो नशिस्त है उसको बड़े गौर से सुनिएगा और किसी को नहीं देखना। हमने ये नहीं देखना कि फलाना बंदा ये कर रहा है फलाना, हमने ये देखना है कि हम क्या रोल प्ले कर रहे हैं और हम कहाँ कहाँ पे अपने आप को बेहतर कर सकते हैं, कहाँ बेहतरीन रोल प्ले कर सकते हैं। आइए आज की नशिस्त का आगाज करते हैं। रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक्दतम मिन लिसानी यफकहु कौली। रब्बी जिदना इल्मा, रब्बी जिदना इल्मा, रब्बी जिदना इल्मा। اللهم فقهنا في الدين اللهم اني اسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم الهمني رشدي واعذني من شر نفسي اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير امين يا رب العالمين। आज हम पढ़ेंगे अपनी माँ उम्मुल मोमिनीन सईदा सफिया रजी अल्लाह ताला अनहा के बारे में। ये वाहिद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजवाज हैं जो ज्यूज से आई थी। ज्यूज को क्या कहते हैं? यहूदी। इनके तमाम जो बाप, माँ, तमाम रिश्तेदार यहूदी थे और इनका डायरेक्ट ताल्लुक किससे होता है? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से। हमने जहन में एक बात हमेशा रखनी है कि कुफर से मैंने नफरत करनी है और काफिर से मोहब्बत करनी है और अपने आप को ऐसा बनाना है कि दूसरे लोग भी इस्लाम से मोहब्बत करें। तो हमारी ये जो माँ है, ये जंग खैबर में जब माल गनीमत में खास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिस्से में आई, और अरब में ये दस्तूर था कि गनीमत का जो हिस्सा इमाम या बादशाह के लिए मखसूस हुआ करे इसे सफिया कहा जाता था, इसलिए ये सईदा भी सफिया के नाम से मशहूर हो गई क्योंकि ये माल गनीमत के तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। बहुत सी रिवायात मुख्तलिफ आती हैं इनके नाम के बारे में। कुछ के रिवायात कहती हैं कि इनका ओरिजिनल नेम जैनब था, कुछ रिवायात कहती हैं कि इनका असल नाम हबीबा था, लेकिन सही रिवायत क्या है हमें नहीं पता। लेकिन ये जंगे खैबर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिस्से में आई
तो इनका नाम क्या पड़ गया, सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा। इनकी कुनियत थी उमे याहिया। इनका अगर सिलसिला नस्ल देखें तो सफिया बिनते हुई बिन अख्तब बिन साना बिन सालिबा बिन उबैद बिन काब बिन अल खिजरज बिन अबी हबीब बिन इब्न नजीर बिन नहाम बिन तखवम, ये है इनका नसब नामा। इनकी वालिदा का नाम था बर्रा बिनते समवाल और इनके वालिद का नाम क्या था, हुयई बिन अख्तब। और ये दोनों क्या थे, ज्यूज, क्या थे ये, यहूदी, ये यहूदी घराने से ताल्लुक रखती थी। सईदा सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा को बाप और माँ दोनों तरफ से सियादत हासिल थी कि वालिद हुयई बिन अख्तब सईदना मूसा अलैहि सलाम के भाई सईदना हारून अलैहि सलाम की औलाद में से था और बनू नजीर का सरदार था। यानी ये भी हमारी माँ एक बहुत अमीर और कबीर घराने से ताल्लुक रखती थी। और वालिदा रईस कुरैजा बे की बहन थी और ये दोनों खानदान यानी बनू कुरैजा और बनू नजीर बनू इसराइल के इन तमाम कबाइल से मुमताज समझे जाते थे जिन्होंने जमाना दराज से अर्ब के शुमाइल इलाकों में सकूनत इख्तियार कर ली थी। वालिद भी रईस थे और वालिदा भी रईस थी। अगर एक आपके माँ बाप से कोई रईस हो तो आप अच्छा एक लाइफस्टाइल होता है, लेकिन जब दोनों रईस हो तो लाइफस्टाइल कितना रिच, कितना हेल्दी, कितना कंफर्टेबल होगा, ये आप लोग अपने जहन में रखें। और बनू नजीर और बनू कुरैजा दोनों कबीले का बहुत ज्यादा जिक्र हम सुन चुके हैं। इनके वालिद भी रईस थे और इन रईसा थी, इसका मतलब है ये एक्सट्रीम लग्जरी में ये पली बड़ी। हमारी जो माँ है इनके बारे में कहा जाता है कि सफिया के मानी है इंतखाब करता। एक हिस्सा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए माल गनीमत में से निकाला जाता था जो तमाम मुसलमानों के साथ होता था। और सफी ये थी कि खम्स में से हर चीज से कबल आपके लिए एक नफर या जान निकाल ली जाती थी। आमिर शौबी ने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हिस्सा सफी भी खिलाया कहा करता था। अगर चाहते तो गुलाम रख लेते, चाहते तो लोंडी, अगर चाहते तो घोड़ा होता जिसे माल गनीमत का खम्स निकालने से कबल पसंद कर लिया करता था। कतादा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किताल फरमाते थे तो आपके लिए एक खालिस हिस्सा भी होता था जब आप जहां से जाते चाहते ले लेते थे। पर सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा इसी हिस्से में से थी। यानी जब जंग जीतते थे जो माल इन्हें मिलता था, और जिन्होंने सीरत में मेरे साथ थे कि सबसे ज्यादा माल किस में मिला था, ग़ज़वा खैबर में, जंगे खैबर में सबसे ज्यादा माल मिला था क्योंकि वो बहुत रिच वहां पे लोग रहा करते थे, तो ये उधर से आई थी। खानदान के तारुफ में देखे तो बनू नजीर और बनू कुरैजा मदीना के मुमताज यहूदी कबीले थे, रिच एंड फेमस। इन कबीलों के लोगों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदीना तशरीफ आवरी के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये अहद किया था कि हम ना आपसे जंग करेंगे और ना आपके दुश्मनों की मदद करेंगे, लेकिन दोनों कबीलों के लोगों ने अहद शिकनी की। आज हम कितने आराम से वादे करते हैं और तोड़ देते हैं, और ये मुसलमानों का दस्तूर था। मुसलमान ऐसे थे, यहूदी कबीले थे, और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या की, अहद शिकनी। और हम मुसलमान हो के कितनी अहद शिकनियां करते हैं जरा जहन में रखिएगा कि उन्होंने अहद शिकनी की। कबीला बनी नजीर ने मुशरिकीन मक्का के कहने पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद करने की साजिश की, लेकिन अल्लाह ताला ने आपको इसकी इतला दे दी और आपने इसकी बदअहदी की वजह से गजवाए बदर के 6 महीने के बाद इनके किले का मुहासरा फरमाया। इन लोगों ने मजबूर होकर सुलह की दरख्वास्त की, आपने इनकी दरख्वास्त मंजूर फरमा ली और ये तय पाया कि वो अपने ऊंटों पर जितना सामान लाद कर ले जा सकते हैं ले जाएं, अलबत्ता असलहा ले जाने की इजाजत नहीं। इन लोगों ने ऐसा ही किया और खैबर में जाके बस गए जहां यहूद की बड़ी बड़ी बस्तियां थी। हजरत सफिया के वालिदैन भी अपने कबीले वालों के साथ खैबर चले गए थे। इस वक्त हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा बहुत कम उम्र थी। वहां खैबर में इनकी पहली शादी सलाम बिन मुश्किम से हुई थी। पहला निकाह इनका किससे हुआ था, सलाम बिन मुश्किम। सईदा सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा का पहला निकाह
सलाम बिन मुश्किम अल करजी से हुआ था। वो एक नामवर शायर और सरदार था, लेकिन दोनों मियां बीवी में ना बन सकी। आखिरकार सलाम बिन मुश्किम अल करजी ने इन्हें तलाक दे दी। हमारी माँ रिच थी, और ये बात मैंने कई दफा सेशंस में की है, क्या दौलत इस बात का सबूत होती है कि आप खुश रहेंगे हमेशा या आपके साथ जिंदगी में हमेशा अच्छा होगा। तो ये सोच के हमारी वो माए और वो बहनें जो तंगदस्ती में किसी तरह भी मुब्तला हैं, दिल को सुकून दिया करें कि हो सकता है देखने में वो बहुत अमीर हैं, कबीर हैं, अच्छा खा रहे हैं, पहन रहे हैं, आपको एक आउटर पिक्चर नजर आ रही है, लेकिन किसी की खुशकिस्मती का बिल्कुल भी जमानत नहीं है कि वो दौलतमंद है तो खुशकिस्मत होगा। हमारी माँ को क्या हो गई, पहली तलाक। तो क्या बन गई ये, तलाक याफ्ता। इसके बाद इनके बाप ने इनका निकाह बनू कुरैजा के एक नामवर सरदार कनाना बिन अबीउल हकीक से कर दिया, जो अबू राफे ताजिर हिजाज और खैबर के रईस का भतीजा था, खुद भी बुलंद मर्तबा था और खैबर के मशहूर किला अलकमूस का सरदार था। यानी अगेन जब शादी हुई है तो एक्सट्रीम रिच सरदार से हुई है जिसका अपना किला है और जिन्होंने गजवाए खैबर पढ़ी है। अलकमूस बहुत बड़ा किला था, उधर का सरदार होना मींस के समझो एक किस्म का पूरा बादशाह था। तो वहां से उनकी शादी हुई, अपने घराने के साथ बहुत सकूनत पजीर था। सन 7 हिजरी में हजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदियों की साजिशों का किला कुमा करने के लिए इनका मरकज खैबर का रुख किया। खैबर मदीना मुनवरा के शुमाली मगरबी इलाके में नहायत जरखेज मकाम था, जहां यहूद ने नहायत मजबूत किले बना रखे थे। यही जंगे खैबर हुई और मुसलमानों को तारीखी फतह और नुसरत हासिल हुई और अलकमूस जैसा मजबूत किला भी मुसलमानों के हाथ लग गया। कनाना बिन अबी उल हकीक अपने किले में ही मारा गया और इनके तमाम अहलो अयाल के साथ सईदा सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा भी कैद हुई। इस जंग में सईदा के बाप, शोहर और भाई सब मारे गए। जंग हुई, सरदार से शादी हुई, अब सुकून से रह रही थी। जंग हुई, बाप, भाई, शोहर सब मारे गए और खुद क्या बन गई, बांधी, गुलामों में आ गई, माले गनीमत में आ गई। सईदा सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा जंगे खैबर में कैद होकर आई, वो भी नई नवेली दुल्हन थी कि इनका शोहर जंग में कत्ल हो गया। शादी को बहुत अरसा नहीं गुजरा था, नई नवेली दुल्हन थी। कुछ रिवायात में कहा जाता है कि कपड़े भी दुल्हनों वाले पहने थे, हाथों की मेहंदी भी नहीं उतरी थी और ऐसा हो गया। अब देखिए हम कितनी छोटी छोटी बातों से परेशान होते हैं। मैं अपने आप को कह रही थी, जरा सी बात हुई, दुख सुख, मूड ऑफ, रोना धोना, दिल परेशान। हमारी माँ है, पहले तलाक हो गई, दोबारा शादी हुई और अभी नई नवेली दुल्हन थी कि शौहर जो थे उनको मार दिया गया, कत्ल हो गए। बाज हजरात ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सईदा सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा के हुस्न व जमाल का तज़किरा किया, लेकिन आपने कोई तवज्जो ना दी। ये उन लोगों के लिए जवाब है जो कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुस्न व जमाल या अपने लिए शादियां करते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब तक अल्लाह का कोई हुक्म नहीं आता था वो कोई एक्शन नहीं लेते थे। तो लोगों ने कहा, क्योंकि बहुत खूबसूरत थी, कहा जाता है इतनी खूबसूरत थी कि नजर एक दफा पड़ जाए तो नजर हटती नहीं थी, कि वो खूबसूरत, बहुत खूबसूरत थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अट्रैक्ट करने के लोगों ने कहा, उन्होंने कहा नहीं, उन्होंने कोई तवज्जो नहीं दी। इसी असना में हजरत दहिया कल्बी रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अर्ज किया, मुझे एक लोंडी दुलवा दीजिए। हजरत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम एक लोंडी का इंतखाब कर लो। उन्होंने हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा को ले लिया। आम सहाबी थे, उन्होंने कहा मुझे लोंडी चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा चूज कर लो, और उन्होंने किसको चूज किया, हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा। आम सहाबी, एक आम घर में जिसका ब्रॉट अप हुआ हो ना, उसका उठना बैठना बहुत मुख्तलिफ होता है, उसका कल्चर फर्क होता है। एक सरदार खानदान में जो पैदा हुई है, बड़ी हुई है, उनका उठना बैठना ही फर्क है। एक आम घर में हो सकता है चिकन हफ्ते में एक दफा बने और वो उसमें भी बड़े खुश हो, एक बंदा जो रोज खाता हो उसको अगर हफ्ते में एक दफा खाना पड़े तो कितना डिफरेंस है, एक डिफरेंस ऑफ कल्चर आपको मिलता है ना। अब हमारी माँ की कैफियत चेक करें, तलाक हुई, उसके बाद शादी हुई, खुश थी, शोहर मारा गया, बाप मारा गया, भाई मारा गया, और अब चूज किसने कर लिया, एक आम सहाबी ने।
उनके दिल पे क्या गुजरी होगी, अंदर से उनका क्या हाल होगा। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इंतखाब कर लें, उन्होंने हजरत सफिया को ले लिया। एक शख्स ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, सफिया बनू कुरैजा की रईसा है, एक सरदार की बीवी है और एक सरदार की बेटी है, खानदानी वकार और वजाहत इनके चेहरे से आया है, इसलिए वो इनके हजरत दाहिया कल्बी के लायक नहीं। हालांकि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा किसी और के लिए मुनासिब नहीं, वो तो सिर्फ आप ही के लिए सजावार है, मकसूद है। अरब की रईसा के साथ आम औरतों का सा बर्ताव मुनासिब नहीं। मेरी बहनों से, और अगर कोई माएं और सासें सुन रही हैं, बड़ी गुजारिश है, बच्चों के रिश्ते करते हैं ना, कहते हैं अच्छे घर से लेकर आऊंगी, खाता पीता घर हो, खाता पीता घर हो, अच्छे लोग हो, अच्छी पढ़ी लिखी हो, लेकर आऊंगी। आप ले तो आते हैं अच्छे घर से, उसको आगे फैसिलिटीज क्यों नहीं प्रोवाइड करते? और अगर फिर वो बच्ची उन फैसिलिटीज को मांगती है जो उसके लिए एक नेचुरल बात थी, तो ये कहते रहते हैं कि ये तो बड़ी प्राउड है, ये तो बड़ी रूट है। वो प्राउड और रूट नहीं है। बाग के फूल को जंगल में रखेंगे तो वो खिलेगा? वो मुरझा जाएगा। अगर आप लोग नहीं अफोर्ड कर सकते तो अपने जैसों से या अपने से नीचे वालों से लेकर आए, ताकि वो ज्यादा चीजें देखे और खुश हो। अगर एलीट क्लास की बच्ची को लेकर आ रहे हैं तो उसको कम से कम वो चीजें तो प्रोवाइड करें। और ये आम सहाबी को भी इतनी अकल थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रहे हैं कि सरदार की बेटी हैं, नहीं चल सकेंगी, ये तो आपके ही लायक हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस बात को सोचा तो फरमाया कि दाहिया इस लड़की को बुलाओ। हज़रत दाहिया कल्बी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सईदा सफिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को एक नज़र देखा और हज़रत दाहिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से फरमाया, ए दाहिया, इसकी जगह दूसरी लोंडी पसंद कर लो, फिर इनकी दिल जोई की खातिर सात लोंडियों के बदले सईदा सफिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को इनसे खरीद लिया। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जबान के कितने पक्के थे। आप देखिए, नबी का ओहदा है, ऐसे भी कह सकते थे, नहीं मैंने अभी थोड़ी देर पहले तुम्हें कहा था कि तुम ले लो, लेकिन नहीं तुमने नहीं लेना, तुम ये ले लो। उन्होंने कहा नहीं, मैंने जबान कर, तो उन्होंने क्या कहा, बुलाया। उन्होंने कहा इनकी जगह आप कोई और लोंडी ले लें। वो एक लोंडी भी ले सकते थे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एहसान करने वाले थे, सात लोंडियां उनको दे दी और उसके बदले में हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा को आजाद करवाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ निकाह के वक्त हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा की उम्र मुबारक 17 साल की थी। कितनी छोटी थी। और सोचिए पहला निकाह कब हुआ होगा, रफली भी अगर देखा जाए तो टीन्स में, 14 साल में 15 साल में। उसके बाद दूसरी शादी भी होगी और अब तीसरी शादी हो रही है। आज जो बच्चियों की शादी नहीं करते, घर बिठा के बूढ़ा कर देते हैं, फिर कहते हैं रिश्ते नहीं आ रहे। खुदा के लिए अर्ली मैरिजेस के बारे में सोचें। और ये जो हम कहते हैं कि जी लड़का स्टेबल नहीं है या फिर आगे क्या होगा, खिलाएगा क्या, फिर तो हमें अल्लाह की जात पे यकीन ही नहीं है। जब आपको ये पता चल गया है कि आपकी औलाद जवान होगी है, बेटी या बेटा, हमारा काम क्या है, जल्दी शादी कर दे। और ये ना सोचें लोगों की बातों में ना है कि हाय हाय ये तुम पे बोझ थी जो इतनी जल्दी शादी कर दी है, या हम लोग ही कहते हैं ना इतनी छोटी सी थी शादी कर दी है। अल्लाह ताला तौफीक दे माँ बाप को कि जल्दी शादियां करें, और बच्चियों को भी अगर मुनासिब रिश्ता आता है, दिल मुतमईन होता है, तो शादी कर लें, ना कि घर बैठी रहें। हजरत अंस रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा से कहा कि क्या तेरी कोई और आरजू है? उन्होंने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बड़े गौर से सुनिएगा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डायरेक्ट निकाह कर लेते थे? जितने निकाह हुए हैं, हमने एक बात किया म्यूचुअल, देखिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते थे क्या आप चाहती हैं कि मैं आपसे निकाह कर लूं, या आपकी कोई और ख्वाहिश है? तो हजरत अंस रजी अल्लाह ताला अन्हो रिवायत बयान करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा से कहा तेरी कोई और आरजू है? उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह, मैं तो जमाने शिर्क में भी आपकी ख्वाहिश रखती थी, अब तो अल्लाह ने मेरी ख्वाहिश पूरी फरमा दी है और इस्लाम की दौलत भी अता फरमा दी है, चुनाचे आपने इन्हें आजाद करके इनसे निकाह कर लिया।
ये बहुत पहले से मुसलमान हो चुकी थी। जब इन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पता चल चुका था तो ये इस्लाम ले आई थी। और जब उनसे पूछा गया, उन्होंने कहा मुझे तो पहले से ही इस्लाम पसंद था और मुसलमान हो चुकी थी, और मैं कैसे आपको ठुकरा सकती हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैबर से मदीना मुनव्वरा के लिए रवाना हुए। रास्ते में एक मंजिल के फासले पर मकामे सदुल सोहबा में ठहरे। सईदा उम्मे सलीम रजी अल्लाह ताला अन्हा ने सईदा सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा को दुल्हन बनाया, सर में कंघी की, इतर लगाया और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास खैमे में भेज दिया। इस तरह इनका निकाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हो गया और इनकी आजादी को इनका मेहर करार दिया गया। शादी के दिन तैयार होना तब भी रिवायत थी, किस तरह होना है ये आप पे डिपेंड करता है। सिंपल तरीके से भी हो सकते हैं और लग्जरी तरीके से भी हो सकते हैं। जो उम्मे सलीम है जिन्होंने इनको तैयार किया, वो कहती थी कि इतनी खूबसूरत थी कि इनसे नजर नहीं हटती थी। रंग इनका गोरा चिट्टा था, इतनी खूबसूरत और बहुत ही इंटेलिजेंट थी, बहुत ही क्विक माइंड के मालिक थी और बहुत ही दरिया दिल थी, बहुत ही तोहफे तहाइफ लेने देने वाली थी। अब इनका वलीमा कैसे हुआ? हमने इतने वलीमे देखे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। जब हजरत आयशा से हुआ तो बहुत सिंपल सा हुआ, एक गिलास दूध पिया हो गया। जब हमने देखा हजरत जैनब से हुआ, कोई बहुत लग्जरी वलीमा भी देखा। तो इनका वलीमा कैसे हुआ? उम्मुल मोमिनीन सईदा सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा का वलीमा भी अजब शान से हुआ। चमड़े का एक दस्तरखान बिछा दिया गया और आपने फरमाया जिसके पास जो कुछ है ले आए। कोई खजूर लाया, कोई पनीर लाया और कोई सत्तू लाया और कोई घी लाया। जब इस तरह सब कुछ चीजें जमा हो गई तो सबने एक जगह बैठ कर खा लिया और इस वलीमे में ना गोश्त था ना रोटी थी। सहाबा में से बात गर्दिश कर रही थी, आया सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा अब उम्मुल मोमिनीन बन गई हैं या कनीज हैं। ये बात बड़े गौर से सुनिएगा। वलीमा हो गया, ना गोश्त था ना रोटी थी, और हमें एक और पॉइंट क्या मिल गया? नहीं है ना हमारे पास पैसे, क्या करें? 1 लाख का कर्जा लें, कमेटियां डालें, चमड़ा रखा, घी सत्तू पनीर और जो जो कुछ अवेलेबल था, खजूर अवेलेबल थी रखा, जितने लोग थे खाया, वलीमा हो गया। जो आज कहते हैं ना वलीमा सुन्नत है, इसलिए ग्रैंड होना चाहिए, उनके लिए बहुत बड़ी नसीहत है। ऐसा कुछ भी नहीं है। और जरा एक अभी जो आगे नेक्स्ट पॉइंट है, जरा बड़े गौर से सुनिएगा कि एक मुसलमान औरत में और एक गुलाम में क्या फर्क है। हो गया, अब सहाबा में ये बात गर्दिश कर रही थी कि आया सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा जो है अब उम्मुल मोमिनीन बन गई है या लोंडी है। अब क्वेश्चन ये था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एज अ लोंडी उनको रख लिया है या उनसे निकाह हुआ है। तो क्या हुआ? उन्होंने कहा कि हम देखते हैं कि अगर हजरत सफिया अब पर्दे में बाहर आई तो ये उम्मुल मोमिनीन बन गई होंगी और लोंडी नहीं होंगी। तो जितने मैं अपने आप को कहूंगी कि जब बेपर्दा होके मैं फिरती थी, गले में दुपट्टे डाल के, बाल खोल के, टखनों से ऊपर पांचे करके और सो कॉल्ड मॉडर्न ड्रेस पहन के मैं फिरती थी, तो मेरी औकात लोंडी और गुलाम जैसी थी। अगर मैं मुसलमान हूँ हकीकी मानों में तो कैसी होती? बापरदा। साहबा आपस में क्या बात कर रहे हैं, अभी देखते हैं, अभी आएंगे। अगर ये पर्दे में हुई तो ये उम्मुल मोमिनीन बन गया है, वरना ये लोंडी है। और अगर पर्दा ना किया तो समझा जाएगा कि हजूर की बांदी है, और जो बेपर्दा होके हम फिर रहे होते हैं तो फिर हम कौन है? हम भी बांदियां ही हैं। मकामे साहबा में आपने 3 दिन कयाम किया और सईदा सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा पर्दे में रही। अब जब भी पर्दा करते हुए ऐसे लगे ना कि हम पेंडू लग रहे हैं या हम लोग अच्छे नहीं लग रहे या हम लोगों की लुक अच्छी नहीं आ रही, तो सोचिएगा कि बेपर्दा तो लोंडियां और गुलाम होती हैं, मुसलमान औरतें और उम्मुल मोमिनीन की बेटियां क्या बेपर्दा होंगी? और ऐसी ये मैं पर्सनल एक्सपीरियंस से कह रही हूँ, पूरी जिंदगी आप अपने आप को सजाते हैं, सवारते हैं, अपने आप को ब्यूटीफाई करने के लिए बहुत सी चीजें करते हैं, फिजिकली आप आउटरली बहुत कुछ करते हैं, बाल ऐसे हो जाए, स्किन ऐसी हो जाए। पूरी जिंदगी मुझे कभी अपना आप खूबसूरत नहीं लगा था, हमेशा कोई फॉल्ट रहता है। आज मेरे बाल अच्छे नहीं है, आज मेरी शक्ल अच्छी नहीं लग रही है, आज मेरे पे ये लिबास सूट नहीं कर रहा।
अल्लाह की तौफीक से, अल्लाह की रहमत से, जब से मैंने पर्दा करना शुरू किया, जब भी मैं अपना चेहरा कवर करती हूँ ना, तो मैं अपने आपको जब शीशे में देखती हूँ, मुझे लगता है दुनिया की सबसे खूबसूरत तरीन लड़की है। ये वो कॉन्फिडेंस है जो अल्लाह आपके दिल में डाल देता है। फिर कोई आपको जो मर्जी कहता रहे, जो सुकून, जो इत्मीनान, जो खूबसूरती आपके अंदर से निकलती है, और पर्देदार खातून जितनी कॉन्फिडेंट होती है ना, कॉन्फिडेंटली मर्दों में भी फिर रही है, काम भी कर रही है, पर्दा आपको किसी चीज से रोकता थोड़ी है, लेकिन आपके अंदर एक जुर्रत, एक वकार आ जाता है। मकामे सोहबा में आपने 3 दिन कयाम फरमाया और सईदा सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा पर्दे में रही। जब वहां से रवाना हुए तो हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद उन्हें ऊंट पर सवार कराया और अपनी उबा से इन पर पर्दा किया ताकि कोई देख ना सके। गोया ये ऐलान था कि सईदा सफिया उम्मुल मोमिनीन है, उम्मुल वल्द नहीं, यानी आम औरत नहीं है, तमाम उम्मत की माँ बन चुकी हैं। रास्ते में जब उम्मुल मोमिनीन सईदा सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा ऊंट पर सवार होती तो आप ऊंटनी के पास बैठ जाते, अपना घुटना जमीन पर टिका देते। मैं सोचती हूँ कि बेशक ये यहूदी घराने में थी, लेकिन ये कितनी इखलाक वाली, कितनी शर्मो हया वाली होंगी कि अल्लाह ने उनको ये रुतबा दिया। पहले से अंदर खैर होती है, पहले से अंदर बहुत कुछ होता है, तब अल्लाह चूज करता है। अल्लाह ने कितना बड़ा रुतबा दिया, हो सकता था कि आम लूंडी रह जाती, लेकिन इनका किरदार कितना मजबूत होगा कि अल्लाह ने इनको उम्मुल मोमिनीन बना दिया। अपना घुटना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखें, अपना घुटना जमीन पर टिका देते, सईदा आपके घुटने पर अपना पांव ना रखती बल्कि खुद ही सवार हो जाती, क्योंकि उन्हें पता था कि ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हजरत अंस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सईदा सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा को आजाद करने के बाद इनसे निकाह फरमाया और इनका जो मेहर था वो इनकी आजादी को ही ठहराया। और ये हमने पहले भी देखा है कि हमारी कुछ माओं के जब निकाह हुए थे तो उनकी आजादी को ही उनका मेहर ठहराया गया था। हजरत अबू बरदा रजी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर पर फौज कशी फरमाई, सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा इस वक्त नई नवेली दुल्हन थी, अभी वो अरूसी जोड़े में ही थी कि ख्वाब में देखा सूरज टूटकर इनके सीने पे आ गिरा है। अपने शोहर से ख्वाब बयान किया तो इसने कहा, क्या तुम इस बादशाह की आरजू करती हो जो हमारे यहाँ हमला आवर हुआ है। उस वक्त ये लोग कितने इंटेलिजेंट थे, ख्वाबों की ताबीरों पे बहुत बिलीव करते थे, तो उन्हें लगा कि सूरज जो है वो उनके सीने पे गिरा है। और ये ख्वाब जब अपने शौहर को बताया तो उन्होंने क्या किया, तुम ये चाहती हो कि तुम्हारी शादी उनसे हो जाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। हजरत सफिया ने एक मरतबा ख्वाब में देखा कि चांद इनकी गोद में आग गिरा है, ये ख्वाब उन्होंने अपने बाप से बयान किया तो इनके मुंह पे चांटा मारा उन्होंने, जिससे मुंह पर निशान पड़ गया और कहने लगा, क्या तू शाह अरब की तमन्ना करती है। बाप के मारने का निशान चेहरे पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आने तक मौजूद। कितना सख्त मारा होगा, इसका मतलब है हमारी ये माँ शुरू से इनकी फितरत इस्लाम पे थी। और ये बहुत पहले से, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चर्चा शुरू हुआ और इनको खबर मिल गई, ये दिल से इस्लाम कबूल कर चुकी। बहुत सी हमारी बहनें और माएं जो गैर मुस्लिम हैं और अभी इस्लाम नहीं लाई और इस कश्मकश में हैं कि मैं क्या करूं, या बहुत सी मुसलमान बहनें जो ऐसे घरों में हैं जो कि प्रैक्टिसिंग मुस्लिम्स नहीं है। हम कहते हैं ना कि हमारे पास एक्सक्यूज है कि हमारे इर्द गिर्द के जो एनवायरमेंट है वो इस चीज को सपोर्ट नहीं करता। हमने क्या करना है, हमने अपनी रविश को सीधा रखना है और चुपके चुपके अल्लाह से मांगते रहना है। अल्लाह से अपना ताल्लुक इतना मजबूत कर ले कि जब भी दिल दुखे तो 10 फोन इधर 10 फोन उधर करने से बेहतर है कि अल्लाह से डायरेक्ट इन कॉन्टेक्ट आ जाए। वो तो वो है जो कहता है कि मैं तो तेरी शेरक से भी करीब हूं, जब मैं उससे अपनी तकलीफ बयान करूंगी क्या वो उसका हल नहीं करेगा, डेफिनेटली करेगा। और मैं लिख के देने को तैयार हूं कि जो बंदा डायरेक्टली अल्लाह से मांगता है, कैसे हो सकता है अल्लाह उसे ना दे। और ये रिजल्ट्स इंस्टेंट नहीं हो सकते, क्या हो सकता है कि अभी आप मांगे तो 4 दिन गुजरे, आप मेरी तो दुआ नहीं कबूल हो रही, महीना। बहुत से लोगों को कहते सुना भी है कि हमारी तो दुआएं कबूल ही नहीं होती, हमारी तो होती नहीं है, ये नहीं होती। नहीं,
आपकी हर दुआ खैर में बदल जाती है, उसका रिजल्ट आपको कितने सालों बाद मिलेगा आपको नहीं पता। मेरा बेटा पैदा हुआ, मैं हर वक्त दुआ करती थी अल्लाह ताला इसको हाफिज बनाना। शुरू से अल्लाह ने दिल में एक मोहब्बत तो डाली भी थी इस्लाम के लिए। खुद इतनी प्रैक्टिसिंग नहीं थी, कोशिश करती थी बट नॉट सो प्रैक्टिसिंग, अभी भी बस कोशिश ही है। खैर जब वो पैदा हुआ तब से लेके मैं दुआ करती थी, कोई मुझे राह नजर नहीं आती थी कि कैसे होगा, क्या होगा, किस तरह अल्लाह ताला कराएगा, बट हर वक्त कहती रहती। और दूसरी दुआ जो कि मैं गैर शऊरी तौर पे मांगती थी कि अल्लाहुम्मा फकहना फी दीन, अल्लाह ताला मुझसे दीन का बेहतरीन काम ले लेना, और मुझे इसका तर्जुमा नहीं आता था, बस टीचर ने याद करा दी तो रटी रटाई बस मांगती रहती थी। जब मेरा बेटा हुआ 10 साल का, अल्लाह ने ऐसा कोई सबक किया, कोरोना आ गया, लोगों के लिए मुश्किलें आई, मेरे लिए खैर आई, ऐसा सबक बना कि उसका हिफ्ज़ स्टार हो गया। बहुत मुश्किल जर्नी रही बट अल्लाह की तौफीक से वो कंप्लीट हुई। और अल्लाहुम्मा फकहना फिद्दीन, या अल्लाह दीन के रास्ते में मुझे ले जा, तो अल्लाह ताला ने कैसे मुझे इधर बिठा दिया मुझे नहीं पता। मांगते रहो मांगते रहो मांगते रहो, जो चीजें दुख देती हैं उसके मामले में लाजमी मांगते रहो, कैसे पूरी हो जाएंगी आपको पता भी नहीं चलेगा। और एक दिन आप बैठ के कह रहे होगे कि मैंने तो अपने रब से मांगा, उसने तो मुझे दे दिया। तो हमारी ये माँ के दिल में कब से इस्लाम था, उन्होंने ख्वाब देखा, वालिद ने थप्पड़ भी लगा दिया और इतने जोर का लगाया कि निशान उस वक्त तक रहा जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह में आई। इसका मतलब है कि हमें अपना आप कैसा रखना है, बहुत प्योर, बहुत अच्छा, अल्लाह से कनेक्टेड। कहा जाता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सईदा सफो आजाद करने के बाद, यानी जब उनको आजाद कर दिया था, ये इख्तियार दे दिया कि अपने वतन वापस चली जाए, कि आपको आजादी है, आपकी मर्जी है, आप अपनी वतन वापस चले जाएं या मुसलमान होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम से निकाह करें। तो हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, मैं तो अल्लाह और इसके रसूल को इख्तियार करती हूँ, अब तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने ईमान की दौलत से नवाज दिया है, मेरी तो इस्लाम से पहले भी यही ख्वाहिश थी। यानी कि वो पहले से मुसलमान हो चुकी थी और ये ख्वाहिश उनके दिल में थी। हमारी ख्वाहिशें जहां पे आज बन गई हैं मालो दौलत, अच्छे कपड़े, अच्छा घर, अच्छा पुरसकून लाइफस्टाइल, और हमारी माँ की ख्वाहिशात क्या थी कि इस्लाम मुझे मिल जाए, असली ईमान मुझे मिल जाए। और ईमान की ताकत हमेशा मांगा करे। मुसलमान होना बड़ी चीज नहीं है, मुसलमान होना बड़ी चीज नहीं है, लेकिन ईमान इतना मजबूत हो जाना कि हर मुश्किल में भी ये दिल को सहारा होना कि मेरा अल्लाह ठीक कर देगा, इट्स गोइंग टू बी फाइन, क्योंकि अल्लाह मेरे साथ है, वो बुरा नहीं होने दे सकता। बुरा से बुरे हालात हो जाए, इतना बुरा हो जाए कि आपको लगे कि दिस इज इट, अब इसके बाद अच्छा नहीं हो सकता, फिर भी इतने पॉजिटिव होना कि नहीं अल्लाह ताला ठीक कर देगा, ये है ईमान। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना मुनव्वरा पहुंचे तो सईदा सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा को हजरत हारिस बिन नुमान अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हो के मकान पर ठहराया। हजरत हारिस बिन नुमान रजी अल्लाह ताला अन्हो हजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नहायत जानिसार सहाबी थे, अल्लाह ताला ने इन्हें दौलत से नवाजा था, वो आपकी जरूरियात का खसूसी ख्याल रखना अपने लिए सआदत समझते थे, चुनाचे इस मौके पर उनका इसार बहुत काम आया। उम्मुल मोमिनीन सईदा सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा के हुस्न व जमाल की शोहरत सुनकर इंसारे मदीना की खवातीन और अजवाज मुतहरात भी इन्हें देखने के लिए आई। इतनी खूबसूरत थी और इतनी शोहरत थी इनकी खूबसूरती की कि सब उनको देखने के लिए आए, जिनमें सईदा जैनब बिनते जहश, सईदा हफ्जा, सईदा आयशा और सईदा जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा भी शामिल थी। सईदा आयशा निकाब ओढ़ कर आई थी मगर हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहचान लिया और जब वापस हुई तो पूछा, ए आयशा तुमने इसे कैसा पाया। अब देखिए ये चीजें हमें क्या बताती हैं, इंसान की फितरत है। अब शौहर है, हम अगर दूसरी तरफ देखें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो शौहर है, शादी होगी, आए अब दिल में कुछ कुछ तो हो रहा होगा, और प्रैक्टिकली औरत है, औरत की नेचर है, तो पर्दा करके आई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें देख लिया, उन्होंने कहा, ए आयशा तुमने इसे कैसा पाया। वो कहने लगी, एक यहूदिया को देखकर आई हूँ। देखिए इंसान इंसान ही होता है, क्या कह रही है, एक यहूदिया को देखकर आई हूँ। हजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसा ना कहो, वो तो अब इस्लाम कबूल कर चुकी है और इनका इस्लाम नहायत
उम्दा है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें क्या सिखाया, कभी ताने नहीं देने। जब किसी ने कह दिया ला इलाहा इल्लल्लाह तो वो मुसलमान हो गया, उसके बाद पीछे क्या था, वो सब खत्म। उम्मुल मोमिनीन सईदा सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, हजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े करीम और शफीक थे, अपनी बीवियों के साथ नहायत उम्दा सलूक करते थे। जब मैं हजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खैबर से मदीने के लिए रवाना हुई, रास्ते में ऊंटनी पर मुझे ऊंग आ जाती थी, मेरा सर कजावे से लग जाता था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दस्ते मुबारक से सहारा देते और फरमाते कि ए हुई की बेटी ध्यान से बैठ, कहीं गिर ना जाना। इतने शफीक थे कि हर तरफ से उनका ख्याल रखते। जब सोहबा के मकाम पर पहुंचे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए सफिया, जो कुछ तेरी कौम के साथ हुआ मुझे इसका अफसोस है, लेकिन उन्होंने भी हमारे साथ ऐसा ही मामला किया था। ताना नहीं दिया कि तुम्हारा बाप ऐसा, या तुम्हारा भाई ऐसा, या तुम्हारा पीछे खानदान ऐसा। क्या कहा, जो कुछ तुम्हारे खानदान के साथ हुआ मुझे अफसोस है इस बात का, लेकिन उन्होंने भी हमारे साथ ऐसा ही किया था। उम्मुल मोमिनीन सईदा सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं, जब मैं एक कैदी की हैसियत से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई तो इस वक्त मेरी निगाह में आपसे ज्यादा कोई इंसान नापसंदीदा नहीं था। गौर से सुनिए, क्योंकि किसके सामने हाजिर हुई है, जिसने उनके भाई, उनके शौहर, उनके वालिद को और उनके तमाम रिश्तेदारों को कत्ल कर दिया। तो क्या कह रही है, जब मैं हाजिर हुई तो मेरे नजदीक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा नापसंदीदा इंसान कोई नहीं था, इसलिए कि मेरा बाप, खावंद, भाई और कई रिश्तेदार कत्ल हो चुके थे। हजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सफिया, तुम्हारी कौम ने हमारे साथ ये कुछ किया है। सईदा फरमाती है, फिर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत और इखलाक का मुझ पर बड़ा असर हुआ। शख्सियत और इखलाक, अपने इखलाक को हमने क्या बनाना है, पुर असर, बेहतर, शफीक। जब मैं अपनी जगह से उठी, इतना असर हुआ कि फिर जब वो अपनी जगह से उठी, आपसे ज्यादा और कोई महबूब और पसंदीदा शख्स मेरी निगाह में नहीं था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत नरम दिल के मालिक थे, बहुत शफीक थे, बहुत नरम जुबान रखते थे। कभी भी आपकी जुबान से ऐसे कलमात नहीं निकलते थे जो किसी का दिल दुखाए। वो क्या कह रहे, मुझे बहुत अफसोस हुआ कि आपके खानदान के साथ ऐसा हुआ, लेकिन उन्होंने भी हमारे साथ ऐसा किया। लफ्जों का चुनाव देखिए, और इतना शफकत वाला मामला किया कि कहती हैं, जब मैं उठी आपसे ज्यादा पसंदीदा कोई नहीं था। उम्मुल मोमिनीन सईदा सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में कहा जाता है, वो औरतों में बहुत ज्यादा अकलमंद थी, अकलमंदी के साथ साथ बुर्दबार, तहमुल वाली और फाजिला थी। गज़वा खैबर के बाद जब वो अपनी चचाजाद बहन के हमरा गिरफ्तार होकर आ रही थी तो इनकी बहन यहूदियों की लाशों को देखकर जब्त ना कर सकी और चीखों पुकार करने लगी, लेकिन सईदा सफिया, जिनके बाप, भाई और खावंद इसी जंग में कत्ल हो गए थे, अपने महबूब खावंद की लाश के करीब से गुजरी, लेकिन वो पैकरे मतानत और सब्र थी जिनकी जबी तहमुल पर किसी किस्म का शिकन तक नहीं आया। कितनी सब्र वाली थी, कहना आसान है, सोचे लाशों के ढेर से आप गुजर रहे हैं और कोई आपका खानदान का कोई बंदा है कोई, और खावन जिसे भी नई नई शादी हुई उसकी लाश से गुजरी, लेकिन एक सिलवट भी माथे पे नहीं आया। अल्लाह से कनेक्शन कितना स्ट्रांग होगा, राजी बरजा, क्योंकि अल्लाह को तो मानते हैं ना सब, तमाम लोग अल्लाह को तो मानते हैं, चाहे ईसाई हो चाहे यहूदी हो, अल्लाह को मानते हैं। तो क्या उन्होंने कहा, अल्लाह की रजा है, और बिल्कुल ना चीखो पुकार की ना रोई धोई। उम्मुल मोमिनीन सईदा सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा की एक बांदी ने अमीरुल मोमिनीन सईदना उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हा के पास कुछ शिकायत की। जब भी कोई नया मुस्लिम होता है ना, या जब भी कोई चेंज होता है, जैसे मैं ही कह लूँ कि मैं पहले बहुत जहालत में थी और अल्लाह की तौफीक से जब चेंज हुई तो बहुत से सवाल उठते हैं। पहले चीज जो लोगों के जहन में आती है, ये प्रिटेंड कर रही है, ये एक्टिंग कर रही है, ये असल में ऐसी नहीं है, ये दिखावा कर रही है, ये बस लोगों की वाह वाह चाहती है, या ये ऐसी चाहती है, ये एक्टिंग कर रही है अंदर से, तो ये वही मकारी है और वही शर्म वही चीजें हैं। इसी तरह जब नए कन्वर्टेड मुस्लिम होते हैं तो उनको देख के लोग क्या कहते हैं, नया नया इस्लाम आया, देखना चला भी जाएगा,
कहते हैं ना, और उनकी इस्लाम वाली पावर पे बिल्कुल यकीन नहीं होता। तो इनकी लौंडी ने जाके हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अनहो से शिकायत की, कहा कि सफिया रजी अल्लाह ताला अनहा अभी तक यहूदियत का असर उनमें बाकी है, वो योमे सब यानी सनेचर को अच्छा समझती हैं और यहूदियों के साथ सुलह रहमी करती हैं। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अनहो ने इनकी शिकायत की तफ्तीश और तस्दीक के लिए एक आदमी भेजा। सईदा ने इसे जवाब दिया, योमे सख्त को अच्छा समझने की क्या जरूरत है जब अल्लाह सुबहानो ताला ने इसके बदले हमें योमुल जुम्मा इनायत फरमाया है। अलबत्ता यहूदियों के साथ सुलह रहमी का हुक्म तो इस्लाम भी देता है, इसमें मेरी ख्वाहिश तो शामिल नहीं है। इसके बाद बांदी से पूछा, क्या तुमने मेरी शिकायत की थी? इसने कहा हाँ। मुसलमानों के लिए इंपॉर्टेंट डे ऑफ द वीक क्या है? फ्राइडे, जुम्मा। क्रिश्चियन जो ईसाई हैं वो अपनी इबादतगाह में किस दिन जाते हैं? संडे। और यहूदी किस दिन इंपॉर्टेंट उनके लिए दे? सैटरडे, सब्त का दिन। तो इनकी बांदी ने शिकायत की कि ये अभी तक सैटरडे को इंपॉर्टेंट समझती हैं और यहूदियों के साथ सुलह रहमी करती हैं। तो हजरत उमर फारूक को पता है कितने स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी थे, उन्होंने भेजा जी चेक करें। आई तो उन्होंने कहा जब अल्लाह ने मुझे जुम्मा दे दिया तो मैं सैटरडे को क्यों इंपॉर्टेंट समझूंगी, और इस्लाम भी हमें यहूदियों के साथ हुस्ने सलूक का मामला करते थे, उसमें तो ऐसी कोई बात नहीं है। फिर बांदी से पूछा, क्या तुमने कहा था? उसने कहा हाँ। तो क्या होना चाहिए था? अगर आम खातून होती ना या आम लेवल की होती तो कहती, मेरा खाती हो और मेरी शिकायतें करती हो, तुम्हारी जुर्रत। लेकिन हमारी माँ का देखिएगा कितना जबरदस्त, उन्होंने कहा हाँ। उन्होंने कहा किस बात ने तुम्हें इस बात पे उकसाया? उसने कहा मुझे शैतान ने बहका दिया, सईदा ने इसे सजा देने के बजाय आजाद। झूठ नहीं बोला उसने, ये नहीं कहा मुझे ये हो गया वो हो गया, उन्होंने कहा शैतान ने बेका दिया। और उन्होंने कितना जबरदस्त काम किया, उन्होंने आजाद कर दिया। उम्मुल मोमिनीन सईदा सफिया रज़ी ताला अन्हा जब मदीना तैयबा आई तो इनके कानों में सोने का कुछ जेवर था, इनमें से कुछ सईदा फातिमा तो जोहरा रज़ी ताला अन्हा को तोहफे में दिया, और जो कुछ बच गया दूसरी औरतों को देखकर खुद फारिग हो गई। ये है पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजियत में आने के असरात कि दुनिया फानी का किस्सा खत्म हो गया, दुनिया की लालच खत्म हो गई। और ये प्रैक्टिकल बात है, जब यकीन इस बात का हो जाए कि ये दुनिया कैद खाना है, ये दुनिया सिर्फ गुजरने की जगह है, तो दुनिया की चीजों की अट्रैक्शन बिल्कुल खत्म हो जाती है। उम्मत की रहनुमाई बहुत ज्यादा फरमाई हमारी इस माँ ने, लेकिन तकलीफें भी सही, और वो तकलीफें मेंटली तकलीफें थी जिन्होंने इनको बहुत दुख दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे, एक मौके पे उन्होंने देखा कि उम्मुल मोमिनीन सफिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास तशरीफ फरमा हुए और देखा कि वो रो रही हैं। आपने फरमाया सफिया क्यों रोती हो? अर्ज किया कि आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हफ्जा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मुझे छेड़ती हैं और कहती हैं कि हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नज़दीक ज्यादा इज्जत और मर्तबा हासिल है, क्योंकि हमें आपकी बीवियां होने के अलावा आपके चचाजाद बहन होने का शर्फ भी हासिल है। फिर आ गई इंसानी फितरत कि हम तो बई ज्यादा हैं क्योंकि हम तो उनके खानदान से बिलोंग करते हैं, हम तो ये हैं। और बहुत सी जो आउट ऑफ फैमिली आई होती हैं बहुएं, उनका मैंने अक्सर सुना है कहते हुए कि हम तो बाहर से आई हैं ना, हमारी तो कदर ही नहीं है, क्योंकि जो घर वाले होते हैं वो किसी ना किसी तरह जताते रहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी दिलजोई की और कहा, सफिया तुमने ये क्यों ना कहा कि तुम मुझसे कैसे बेहतर हो सकती हो? मेरे बाप हजरत हारून, मेरे चचा हजरत मूसा अलैहि सलाम है, और मेरे शौहर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, तो तुम मुझसे कैसे बेहतर हो सकती हो? कैसे दिलजोई करते थे कि तुम अपने आप को बिल्कुल भी लेफ्ट आउट फील ना करो, तुम्हारे तो इतने ज्यादा नबियों से ताल्लुक है, तुम्हारा बाप जो है हजरत हारून है, तुम्हारा चचा हजरत मूसा है, और तुम्हारा शौहर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। एक मरतबा जब इसी की सेम रिवायत में मिलता है कि उम्मुल मोमिनीन सईदा सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा को मालूम हुआ कि सईदा हफ्जा ने उन्हें यहूदी की बेटी कहा है। अब ये भी करते हैं, नेम कॉल्स करना शुरू कर देते हैं, फलाने की बेटी, अब किसी भी तरह के वो यहूदी की बेटी कहा है, सईदा को इसे सख्त सदमा हुआ और वो रोने लगी। अच्छा देखिए दिल कितना नाजुक था, लड़ती नहीं थी कहीं, डिफरेंट मौकों पे आप देखेंगे कि वो एनकाउंटर भी नहीं करती थी, रो देती थी बेचारी, लेकिन लड़ती नहीं थी। उन्हें कहा गया यहूदी की बेटी,
तो उनको सख्त सदमा हुआ और वो रोने लगी। इतने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और रोने की वजह मालूम फरमाई। सईदा ने बताया कि हफ्जा ने मुझे कहा है तुम यहूदी की बेटी हो। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम तो एक नबी की बेटी हो और तुम्हारा चचा भी नबी है और तुम एक नबी की बीवी हो, वो किस बात पे तुमसे फख्र करती है, यानी क्या कर रहे हैं दिलजोई। फिर आपने हजरत हफ्सा से फरमाया अल्लाह से डरो, हम नहीं किसी को कह सकते। कभी भी किसी को देख के उसको हकीर ना जाने, आपको नहीं पता अल्लाह के नजदीक उसका क्या रुतबा है। और ये वो बात है जो मुझे बहुत दफा रोक देती है किसी के बारे में कोई भी जजमेंट पास करने से। हो सकता है वो देखने में जैसा भी हो, वो जैसा भी हो, लेकिन हम में से कोई भी बता सकता है कि किसका अल्लाह के नजदीक क्या रुतबा है। हो सकता है जो हमें बहुत ही अल्लाह से दूर लग रहा हो वो अल्लाह के सबसे करीब हो। तो उन्होंने कुछ भी नहीं कहा, क्या कहा, अल्लाह से डरो कहीं किसी बात पे पकड़ ना हो जाए। सफरे हज में उम्मुल मोमिनीन सईदा सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा का ऊंट बैठ गया और वो सबसे पीछे रह गई, तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से गुजरे तो देखा ज़ारो कतार रो रही। तीनों इंसिडेंट्स में ना शिकायत कर रही है ना शिकवा कर रही है, बस रो रही है। और ऐसी इर्द गिर्द देखा जाए तो बहुत सी ऐसी हमारी बहनें होती हैं, छोटी छोटी बातों पे दिल छोटा सा होता है रोना शुरू कर देती हैं। हजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पास से गुजरे तो देखा ज़ारो कतार रो रही हैं। आपने अपनी दस्ते मुबारक से इनके आंसू पोंछे, आप आंसू पोंछते जाते थे और वो फिर रोती जाती थी। एक मरतबा उम्मुल मोमिनीन सईदा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने सईदा सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा के कद्दो कामत की निस्बत इशारा किया, यानी कहा कि उनका कद छोटा था, खूबसूरत बहुत थी लेकिन कद छोटा था, तो उन्होंने कोई इशारा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आयशा तुमने ऐसी बात कही कि अगर समंदर में डाल दी जाए तो इसे भी गदला कर देगी, यानी तुमने अच्छा एक्ट नहीं किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितना इक्वल रखते थे और कितने अच्छे तरीके से बैलेंस रखते थे। अज़वाजे मुतहरात के जरिए बेशुमार मसाइल भी उम्मत की रहनुमाई में मदद करते हैं। सफरे हज में कितनी ही औरतों को मखसूस मसाइल से पेश आते हैं, यानी पीरियड्स की हो जाते हैं बहुत से मसाइल, तो इनमें बहुत सी रहनुमाई हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा से हमें मिलती है। सफरे हज में उम्मुल मोमिनीन सईदा सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा को कयाम मना के दौरान आयाम शुरू हो गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फिर तो इनके पाक होने तक हमें रुकना पड़ेगा क्योंकि पाक होकर तवाफ़ ज़ियारत अदा करेंगी। आपको बताया गया कि सईदा सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा तवाफ़ ज़ियारत कर चुकी हैं। आपने फरमाया फिर तो रुकने की कोई ज़रूरत नहीं है। बहुत ज़्यादा इन्होंने हदीसें बयान की और बहुत ज़्यादा ये बेहतरीन तरीके से उम्मत को गाइड करती थी। कहा जाता है कि इनके घर में हमेशा एक महफिल लगी रहती थी जिसमें वो मसाइल औरतें पूछती रहती थी और बेहतरीन तरीके से ये बयान करती थी। एक और बहुत इम्पॉर्टेंट काम जो इन्होंने किया है, अमीरुल मोमिनीन सईदना उस्मान जो थे रजी अल्लाह ताला अन्हो, जब दुश्मनों ने इनका मुहासरा कर लिया था इनके घर का, तो ये जो थी ये उनको खाना पीना प्रोवाइड किया। यहूदी थी पहले, ताल्लुक तो कोई नहीं था, निस्बत भी कोई नहीं थी, लेकिन इतना गहरा ताल्लुक था इस्लाम का कि जब दुश्मनों ने हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हो के घर का मुहासरा कर लिया था, खाना पानी बंद कर लिया था, तो ये अपने खच्चर पे जाके उनको खाना पीना दिया करते, इतनी मोहब्बत थी इनको अपने इस्लाम से। उम्मुल मोमिनीन ने जब सईदा सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा ने तरके में 100,000 दिरहम की जमीन और जायदाद छोड़ दी थी, उन्होंने इसमें से एक तिहाई अपने भांजे को देने की वसीयत की, वो भांजा यहूदी था। इस्लाम हमें तमाम मजाहिब के साथ कैसे एक्ट करने की बताता है, सुलह रहमी के साथ। तो उन्होंने अपने भांजे के नाम वसीयत कर दी। इनकी वफात रमजानुल मुबारक में हुई, 52 हिजरी में, 60 साल की थी और जन्नतुल बकी में इनको दफन किया गया। ये थी हमारी माँ उम्मुल मोमिनीन हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा। थे माँ बाप आला कबीलों के सरदार, यूं सारे अरब में बड़ी थी सफिया। थे बाप इनके हारून मूसा चचा थे, हस्ब और नस्ब में बड़ी थी सफिया। अताते मोहम्मद की करती थी दिन भर,
अतात मोहम्मद की करती थी दिन भर इबादत शब में बड़ी थी सफी गनीमत में इनको नबी ने लिया था जो कैदी थे सब में बड़ी थी सफिया अहदीस इनसे भी मरवी है बेहद के इल्मो अदब में बड़ी थी सफिया कदो कामत इनका था छोटा उसामा मगर इखलाक में बड़ी थी सफिया मगर इखलाक में बड़ी थी सफिया। ये थी हमारी प्यारी माँ उम्मुल मोमिनीन हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा, जो के हमें बहुत भारी जिम्मेदारी का एहसास दिला के चली गई कि जो लोग इस्लाम से दूर हैं हमारा काम है कि हम उनको इस्लाम की तरफ लेकर आए, वरना कल को यही गैर मुस्लिम हमें गरेबान से पकड़ेंगे और कहेंगे तुम तो खुद इस्लाम छोड़ बैठे थे, तुम हमें क्या राह दिखाते। और वो राह जिसकी जिम्मेदारी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे कंधों पर डाल गए थे, हम गुमराह होके कैसे उससे दूर हो गए। जरूर अपना तज़किया नफ्स करिएगा, जरूर देखिएगा कहाँ कहाँ हम लैक कर रहे हैं, और इस बात पे जरूर गौर व फिक्र करिएगा कि हम क्या कुछ कर सकते हैं। कतरा कतरा मिलके दरिया बन जाता है। अल्लाह सुभान व तआला हमसे दीन का बेहतरीन काम ले ले, अल्लाह सुभान व तआला हमें इखलाक वाला बनाए, हमें बेहतरीन इखलाक वाला शर्मो हया वाला बनाए, हमें अपने दीन इस्लाम की अहमियत पता चल जाए, अल्लाह सुभान व तआला से हमारा ताल्लुक ऐसा हो जाए कि हर मुश्किल में हम उसकी रस्सी को मजबूती से थाम लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अपनी माओं के इखलाक पे चलने वाले बन जाएं। अल्लाह सुभान व तआला आपकी मेरी जायज ख्वाहिशात को पूरा करे, तमाम लोगों के वालिदैन को सेहत कामला अता करे, जिनके वालिदैन इस दुनिया से रुखसत हो गए हैं उन्हें जन्नत फिरदौस में जगह अता फरमाए, तमाम उम्मत मुस्लिमा के बच्चों की हिफाजत करे, उनको दीन पे चलने वाला बनाए, इस्लाम पे चलने वाला बनाए। या अल्लाह हमारे बच्चों को हमारी आजमाइश ना बनाना बल्कि हमारे लिए सदका जारिया बनाना। या अल्लाह जिसकी जो जो मुसीबतें परेशानियां हैं सब दूर कर देना। या रब्बुल इज्जत इस छोटी सी कोशिश को कबूल फरमाना, इसमें जो कमी कोताही हुई है उसे माफ़ फरमा देना। आमीन सुमामीन। अल्लाह सुभान व तआला आपसे मुझसे राजी हो। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।